क्या आपके बच्चे को भी हर महीने सर्दी जुकाम हो जाता है और आप उसको सीजनल चेंज या लो इम्यूनिटी मान के निगलेक्ट कर देते हैं? अगर ऐसा है तो ये चीज़ें बिल्कुल भी निगलेक्ट करने वाली नहीं हैं। इनका साइंस एक एडेनॉइड हाइपरट्रॉफी हो सकता है। आइए मैं अब आपको बताता हूँ कि एडेनॉइड हाइपरट्रॉफी और नॉर्मल सीजनल चेंज या खांसी जुकाम को हम कैसे डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। सबसे पहले एक सिंपल गर्दन के एक्सरे से हम ये डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं कि ये नॉर्मल खांसी जुकाम का केस है या एडेनॉइड्स की हाइपरट्रॉफी का केस है। ये तो एक्सरे से हुआ, और नॉर्मल सिम्टम से या साइन से हम कैसे डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। अगर आपके बच्चे की नाक लगातार बंद रहती है, रात को उसको सलाइवेशन होता है, रात को सोते सोते उसकी सांस कुछ फ्रैक्शन ऑफ सेकंड्स के लिए रुक जाती है, अगर आपका बच्चा लगातार रात को सोते हुए खर्राटे लेता है, तो ये साइंस एडेनॉइड हाइपरट्रॉफी के हैं। अगर एलोपैथी की बात करें तो इन केसेस के अंदर नॉर्मल एंटी एलर्जिक देके ट्रीटमेंट किया जाता है, या अगर एडेनॉइड्स का साइज़ बड़ा हुआ है जिसे हम टर्शरी साइज़ बोलते हैं, तो ऐसे केसेस के अंदर टॉन्सिल्स और एडेनॉइड्स दोनों को रिमूव कर देते हैं, कट कर देते हैं। बट होम्योपैथी में इसका बहुत ही अच्छा इलाज है, 100% सेफ विदाउट एनी साइड इफ़ेक्ट्स, जिससे बॉडी में एलर्जी टोटली ख़त्म हो जाती है। ट्रीटमेंट ज़रूर थोड़ा लंबा चलता है केस के अकॉर्डिंग, बट ये बीमारी बॉडी में से 100% चली जाती है। अगर आप एडेनॉइड्स को सर्जिकली रिमूव भी करा देते हैं, एडेनॉइड्स और टॉन्सिल्स याद रखिए दोनों हमेशा एक साथ रिमूव होते हैं, जो सर्जन होगा वो हमेशा एक साथ रिमूव करेगा। बट ये बॉडी के प्रोडक्टिव ऑर्गन्स हैं, जब तक बॉडी में से एलर्जी ख़त्म नहीं होगी तब तक इनको रिमूव कराने के बाद भी कोई सॉल्यूशन नहीं निकलेगा। ये आगे साइनस में कन्वर्ट हो जाते हैं क्योंकि बॉडी के अंदर एलर्जी प्रेजेंट रहती है। बट होम्योपैथी से बॉडी के अंदर नाक की एलर्जी ख़त्म होगी, बट आपको ऑपरेशन कराने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आपका बच्चा बहुत ही कंफर्टेबल ईज़िली अपनी लाइफ आराम से बिना एलर्जी के जिएगा। बाकी ट्रीटमेंट के लिए आप दिए गए नंबर पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। धन्यवाद।